कराची की निजी कंपनी ने पाकिस्तान की पहली आईसीयू वेंटिलेटर्स असेंबली लाइन तैयार कर ली है। मकामी सतह पर वेंटिलेटर्स की तैयारी से न सिर्फ कीमती जानों को बचाने में मदद मिलेगी, बल्कि सेहत के शोबे में भी मजीद बेहतरी के साथ बरामदगी में भी इजाफा होगा। इसी हवाले से तफसीलात जानेंगे शायान अली से, जो इस वक्त लेबॉर्ट्री में मौजूद हैं। शायान, बताइएगा। हाँ जी बिल्कुल, देखें पाकिस्तान में भी जो है वो ऑक्सीजन फराहम करने वाली जो है मशीन तैयार की जा रही है। पाकिस्तान में ये बनती है मशीनें जिनको जो है वेंटिलेशन कहा जाता है। ये वेंटिलेटर्स जो है यहाँ पे खुद पाकिस्तान की एक जो है निजी कंपनी में तैयार किए जा रहे हैं, जो कि अस्पताल में जो है काफ़ी मददगार साबित होगी। इस वक्त जो है इस लेबॉर्ट्री में मौजूद हूँ जहाँ पर जो ये मशीन तैयार की गई है और वेंटिलेटर्स जिसके बाद जो है वो अस्पतालों में ये मुंतकिल की जाएंगी। मुख्तलिफ जो इस तरह के अमराज में मुब्तला मरीज़ होते हैं जिनको जो है ऑक्सीजन की सख्त ज़रूरत होती है, उनके लिए जो है काफ़ी फ़ायदेमंद साबित होगी। इस वक्त जो है मेरे साथ यहाँ पे यहाँ के इंजीनियर सलमान साहब मौजूद हैं, इनसे बात करेंगे। सलमान भाई, क्या कहेंगे, किस तरह ये तैयार की गई है और किस किस्म के मरीज़ों के लिए जो है इस्तेमाल की जाएगी, कितना इससे जो है फ़ायदा उठाया जा सकता है? अच्छा, अस्सलाम वालेकुम, माय नेम इज़ सलमान। एक्चुअली कोविड-19 में हम लोगों को बहुत ज़्यादा इशू हुआ था। आपको पता है कि लंग्स के जो पेशेंट से बहुत ज़्यादा इशू आ रहा था उनको, तो और वेंटिलेटर की पाकिस्तान में वैसे ही एक किल्लत थी, जिसको पूरा करने के लिए हमने डेवलपमेंट इन लोकली स्टार्ट करी कोविड-19 के दौरान में। तो आज जाके इंशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह हम लोग यहाँ पर पहुँचे हैं कि हमारा वेंटिलेटर अब प्रोडक्शन लेवल पर आ चुका है। इसका ड्रेप अप्रूवल भी हम लोगों को मिल चुका है, जिसमें आप लोग सामने है वेंटिलेटर, जिसमें हमारे पास डिफरेंट मोड्स हैं, 5 इन्वेसिव, 2 नॉन इन्वेसिव मोड्स हैं। और इंशाल्लाह लो कॉस्ट वेंटिलेटर बनाएंगे ताकि हमारे जो पूरे पाकिस्तान को हम लोग के फ्राहम कर सकें और इंटरनेशनली भी इसको एक्सपोर्ट कर सकें इंशाल्लाह। पाकिस्तान में खुद वेंटिलेटर्स बनाए जा रहे हैं जो कि अस्पतालों में मुंतकिल करने के बाद जो है जहाँ पे कमी महसूस की जाएगी वेंटिलेटर्स की, वहाँ पे प्रोवाइड की जाएंगे ताकि जो है वो कीमती जानों को ज़ाया होने से बचाया जा सके। जी।